अस्सलाम वालेकुम। आपको मेरी बात आ रही है? आई होप कि आप लोग मुझे क्लियरली सुन रहे होंगे। यार सर्दियों का मौसम है, कराची में सर्दियाँ कम आती हैं लेकिन इस दफ़ा आई हैं और जा नहीं रही हैं। तो मैंने सोचा कि इन सर्दी के मौसम में आप लोगों को थोड़ा सा अलग कुछ दिखा दूँ। अमेरिका में आपको मटन यखनी या चिकन कॉर्न सूप आपको गली मोहल्लों में नज़र आ ही जाते हैं, लेकिन मटन यखनी मैंने पहली दफ़ा सुनी और मैंने सोचा कि मैं आ जाऊँ। ये मेरे पीछे जो है ये मटन यखनी का स्टॉल है, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि मेरे सामने जो है ये मैं गोलीबार वाली रोड पर हूँ और मेरे सामने जो है ये है मुल्ला अहमद हलवाई की दुकान। ये देख रहे हैं आप, मुल्ला अहमद हलवाई की दुकान के सामने मैं खड़ी हुई हूँ यहाँ पर। और यहाँ से मैं आपको दिखा रही हूँ मटन यखनी स्पेशली। और यहाँ पे इनके बड़े मज़े के रेट्स हैं। मटन यखनी सादी जो है 50 की है और अंडे वाली जो है वो 100 की है और मटन यखनी गोश्त वाली जो है वो 150 की है, क्योंकि ऑब्वियसली बकरे का गोश्त महंगा है। तो अभी हम ये देख रहे हैं कि ये यखनी कैसी है और फिर हम ट्राई करके बताएंगे, ठीक है। चले मेरे साथ। भाई अब्दुर्रहमान कादरी साहब जो हैं उनका ये स्टॉल है और वो यहाँ पर मटन यखनी तकरीबन काफ़ी अरसे से बेच रहे हैं। उन्होंने बताया था कि जो है वो यहाँ पर उन्होंने ये स्टॉल जो है अपनी वालदा के नाम पे खोला था, इसीलिए इसका नाम जो है वो चांद चिकन कॉर्न सूप और चांद यखनी सूप जो है रखा गया है। यहाँ पे जो सॉसेस है ना वो बड़े लजीज किस्म के, ये देख रहे हैं आप, ये हरे रंग का जो सॉस है ये स्पेशली उन्होंने बताया था कि बनाते हैं वो हरी मिर्चों से। और इसके बाद ये लाल मिर्च का इसके बराबर में जो सॉस है ये भी बहुत डिफरेंट है और ये तो ऑलमोस्ट तमाम सूप वालों के पास होता है। अच्छा, जो अब्दुर्रहमान साहब है उन्होंने बताया था कि जो मसाले हैं साथ रखे हुए ये भी उन्होंने खुद स्पेशल बनाते हैं वो। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि फ़्रेश जो यखनी है इनके घर में तैयार होती है और वो यहाँ आती है, तो इसमें ना आपको कोई भूख महसूस होगी, ना आपको कोई ऐसी चीज़ नजर आएगी कि पुराना खास्ता आपको लगे आप नहीं पी सकते। बहुत ही हाइजेनिकली अंकल जो है वो यहाँ पे सफाई का काम भी कर रहे होते हैं और यहाँ पर तमाम चीज़ें बहुत ही अच्छे से रखी हुई होती हैं। इवन कि अगर आप यखनी देखेंगे ना तो यखनी में भी आपको महसूस होगा कि जो है फ्रेश मीट जो है उसके अंदर मौजूद है। अंडे जो है वो भी बॉईल करके अंदर डाल देते हैं ताकि थोड़ा सा वो भी यखनी को एब्जॉर्ब कर सके और मीट जो है वो उसके अंदर बाकायदा यखनी के अंदर डिप होता है। और जो भी यहाँ पे ग्राहक आता है अगर वो डिमांड करता है गोश्त के साथ यखनी की, तो जो है वो उसको बिल्कुल सर्व की जाती है और 150 रुपये का एक प्याला है। तो अब आए हम बात करते हैं जो मालिक हैं। मेरा नाम अब्दुर्रहमान कादरी है और मैं रिजविया मार्केट गुलबार चौरंगी पर मुल्ला अहमद हलवाई के सामने बिल्कुल मेन रोड पे खड़ा होता हूँ मैं। मेरे पास चिकन कॉर्न सूप है, मटन यखनी सूप है और अल्हम्दुलिल्लाह लोग आते हैं दूर दूर से पसंद करते हैं। और मैं तकरीबन कमो बेचने में 1.5 रुपये का, ये किसी वक्त में बेचता था 1.5 रुपये का, 1 रुपये 50 पैसे का। तकरीबन इसको 30 साल से ऊपर हो गए। 1 रुपये 50 पैसे का बेचता था, आज ये सूप जो है 150 रुपये का है, मटन यखनी का सूप गोश्त वाला। तो अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ा एहसान है परवरदिगार का। लोग आते हैं, बच्चे बूढ़े सभी आते हैं, शौक़ से पसंद करते हैं, शौक़ से पीते हैं। अच्छा, ज़्यादातर लोग इंडिया के लिए भी मैं काम करता हूँ, आर्डर वगैरह कोई होते हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं, ज़्यादातर लोग जो है वो चिकन कॉर्न सूप रखते हैं, आपने जो है वो यखनी अलग से रखी है, मटन यखनी स्पेशली। असल में वजह यह थी, मैं चिकन सूप पहले बेचता था। पूरे कराची के अंदर कहीं भी आप चले जाएँ आपको मिलेगी चिकन यखनी सूप। हाँ, तो मैंने बोला कोई नई चीज़ हो ना, फिर चिकन यखनी तो हर कोई पीता ही है। तो मैंने दिमाग लगाया, अल्लाह ताला ने दिल में ये बात डाली कि आप लोगों को मटन यखनी सूप, तो मैंने इस तरह इसका सिलसिला शुरू किया और अल्लाह ताला ने कामयाब किया। बहुत शुक्र है परवरदिगार का, बड़ा करम। ये पीते मेरे पास बैठे हुए रोज़ाना के गिराके मेरे। अच्छा, 150 150 अभी आते हैं। सही है। अच्छा, मुझे ये बताएं, सारे रेट बताइए मुझे कि यहाँ पे मटन यखनी कितने की है और कितनी कितनी वैरायटीज़ है। मटन यखनी सूप के 4 रेट हैं। सादी 50 की है, अंडे वाली 80 की है, गोश्त वाली 150 की है, अंडा गोश्त यखनी 180 रुपये की है। इसी तरह इसके सूप को रेट देंगे। अंडे वाली
यहाँ पर तकरीबन जो है काफ़ी रात गए तक जो है ना कस्टमर्स आते रहते हैं और ना सिर्फ ख़ुद बल्कि मरीज़ों के लिए भी लेके जाते हैं, क्योंकि आपको पता है कि मटन यखनी मेरा नहीं ख़्याल कि कराची में कहीं और दस्तयाब है। यहाँ पर हमें अब्दुर्रहमान साहब जो हैं उन्होंने भी ये बताया था कि लोग जो है वो अपने मरीज़ों के लिए भी आते हैं लेने के लिए और ख़ुद भी यहाँ पर आते हैं अपनी फैमिली के साथ बैठ के पीने के लिए। यहाँ पे हमें काफ़ी ज़्यादा ख़वातीन भी मिली ऐसी जो अपनी फैमिली के साथ आई थी, लेकिन ऑब्वियसली ख़वातीन का थोड़ा सा हम एहतराम करते हुए हमने उनको बगैर परमिशन के नहीं बनाया। घरों से बाहर इस तरीके से कुछ बेहतर नहीं लगता कि आप बगैर परमिशन के किसी खातून को शूट करें। तो अब देख लिया आपने कि कितनी ज़बरदस्त यखनी है मटन की और कितने लवाजमात हैं यहाँ पर। तो अब जो है आप लोग इस यखनी को देखें और मैं जा रही हूँ इस यखनी को पीने के लिए। 50 रुपए की चिकन की यखनी पीते हुए हैं तो मटन कैसे 12 पड़ जाता है। लेकिन एक बात मतलब कि हर आदमी के जहन में रहे 50 रुपये की यखनी बेच के दें। अल्लाह पाक फरमाता है कि नमक कम मैंने आटे में नमक के बराबर क्या बात है। अभी गोश्त में मैं डाल रहा हूँ ना, मैं गोश्त के पैसे मुझे पूरे मिलते नहीं हैं। 100 रुपये गोश्त ये मैंने जेब में डाला, लेकिन क्या है मेरी यखनी तो नहीं मिली ना, मेरी सारी यखनी तो मिली। यार फाइनली हमारी छूट हो गई है मुकम्मल और ऑनेस्ट रिव्यू के लिए हमने जो है वो उसको ट्राई करने का फैसला किया, क्योंकि मुझे पर्सनल चिकन से कोई खास लगाव नहीं है, लेकिन मटन बेहतरीन है। सामने तैयार हो रही थी इसलिए पता है हाइजेनिक है और मतलब यार एक माँ के नाम पे एक दुकान खोली है तो मुझे तो पूरा यकीन है कि इसके अंदर सब्जी बहुत ही अच्छी है। यखनी मुझे बहुत अच्छी लग रही है। यकीन करें कि मैं थोड़ी सी टेस्ट के मामले में मुझे महसूस हो जाता है कि कुछ अच्छा है या तो, लेकिन मैंने टेस्ट किया और मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। मैं पूरी यखनी ख़त्म करने वाली हूँ और मैं आपसे मैं अब नेक्स्ट व्लॉग मैं लूँगी आपसे इजाज़त। आप जो है अगर आपको ये यखनी मिलती है तो आप जो है वो गुलबहार वाली रोड है, गुलबहार वाली रोड है ये कौन सी रोड है? रिजविया मार्केट के पास मुल्ला अहमद हलवाई के सामने ये स्टॉल मौजूद है, जहाँ पे चांद मटन यखनी दस्तयाब है। सादी 50 की है, अंडे वाली 80 रुपये की थी और गोश्त वाली जो है 150 की है। कहीं भी आपको इतनी कम दामों में मटन यखनी तो नहीं मिल सकती है, तो गारंटी ट्राई करनी है। सर्दियों के मौसम को एंजॉय करना है, प्लीज़ आइए और एंजॉय कीजिए। मैं एंजॉय करी अपनी यखनी। जब मैं नेक्स्ट व्लॉग नाजिश मलक को यहाँ से इजाज़त। अल्लाह।